दोस्तों, एक तोता अमरूद के पेड़ पर बैठकर अमरूद खा रहा था। तभी वहां पर एक शिकारी आता है और तोते को बंदूक से गोली मार देता है। तोता जमीन पर गिर जाता है और जोर जोर से चिल्लाने लगता है। तोता थोड़ी देर तड़पता है, फिर जमीन पर लेट जाता है। शिकारी तोते को मरा समझकर वहां से चला जाता है। पास के पेड़ के पीछे से बतख ये सब देख रही थी। बतख तुरंत भाग कर आती है। तोता बतख को देखकर बतख से मदद मांगता है। बतख तुरंत तोते को सेफ जगह पर लेकर चली जाती है। फिर बतख तोते के शरीर से सारी बुलेट निकालती है। फिर तोते के शरीर पर अपने हाथों से बैंडेज लगा देती है। कुछ ही दिनों में तोता ठीक हो जाता है। तोता बतख को धन्यवाद बोलता है, लेकिन इस बतख ने इतनी मेहनत की, फिर भी इसको कोई लाइक और सब्सक्राइब नहीं करता।